हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको देसी काढ़ा तड़का बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए, मैंने ये सारा सामान ले लिया है। अब मैं इसको बनाना सिखाऊंगी कि कैसे बनाया जाता है काढ़ा। चलिए दोस्तों, बनाते हैं। एक पतीले में 1 गिलास पानी डालेंगे। अब उसको गरम होने देंगे। अब उसमें 2 से 3 इलायची डालेंगे। 1 बड़ी इलायची डाल देंगे। उसमें 2 से 4 टुकड़े अदरक के डाल देंगे। अब उसमें 4 से 5 लौंग डालेंगे। 1 टुकड़ा दालचीनी का डालेंगे। अब उसमें 1 तेज़पत्ता डालेंगे। अब उसको बॉयल होने देंगे। अब उसमें 4 से 6 तुलसी के पत्ता डालेंगे। उबाल आने पर अब इसमें आधी कटोरी गुड़ डाल देंगे। अब इसको धीमी आंच पर पकने देंगे। लीजिए, आपका काढ़ा तैयार है। मेरे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।